माशाल्लाह से ये अल्लाह पाक की कुदरत है कि ये एक रेगिस्तान सी ज़मीन है और यहाँ पर ये परिंदे ने अंडे दिए हैं। ये 4 अंडे हैं। ये छोटा सा इसका घोंसला है और बिल्कुल आसमान तले इसके ये अंडे पड़े हैं। ये आप देख सकते हैं, ये घोंसला है और इसमें ये अंडे पड़े हैं। दूर दूर तक कुछ भी नहीं है।